सर BS4 गाड़ी है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ था, ये देख रहे हो, कार्बोरेटर वाला गाड़ी है। गाड़ी का चेन स्पॉकेट बिल्कुल ख़त्म हो गया था। ये अगला वाला फ्रंट वाला गाड़ी देख रहे हो, देखो क्या हाल है इसका। गाड़ी का तुक्के में काम नहीं होता है, ठीक है। ये नया लगा दिया हूँ, साफ़ सफाई करके बिल्कुल क्लीन करके। चेन स्पॉकेट पीछे का वो लूज हो रहा है, उधर से नया चेन स्पॉकेट लगेगा, चेन लगेगा, बिल्कुल कंप्लीट कर दूँगा। मस्त हो जाएगा गाड़ी, बिल्कुल ओके हो जाएगा। कभी भी गाड़ी अगर ये ख़त्म हो रहा है तो अगला गाड़ी नहीं बदलवाना, पूरा सेट आप पूरा सेट डाल दो। 11 साढ़े 11 1200 रुपये का आता है, पूरा सेट डाल दो, बिल्कुल मस्त हो जाएगा।